इस बिल्ली ने ना यहीं पे रहना शुरू कर दिया है, इस छत पे ही सोती है। हम इसे यहीं खाना पानी दे देते हैं, हम घर में नहीं रख सकते क्योंकि हमारे घर में डॉग्स भी है बहुत सारे। ये देखो ये बैठा है, ये तो बहुत बड़ा दुश्मन है बिल्लियों का। इसे पानी दे देते हैं। आजा आजा।